दुनिया भर में फैले कोरोना वायरस का प्रकोप लगातार जारी है। कोरोना वायरस से जुड़ी कई सारी बातें हैं जिनके बारे में लोगों को अब तक कोई जानकारी नहीं है। इसी कारण लोगों में इस वायरस के बारे में जानने की जिज्ञासा कायम है। चीन की एक रिपोर्ट की माने तो कोरोना वायरस लगभग 9 दिन तक जिंदा रह सकता है। हालांकि भारतीय विशेषज्ञों का ऐसा सोचना नहीं है। विशेषज्ञ बताते हैं कि यदि आपका मोबाइल किसी संक्रमित व्यक्ति ने छुआ है तो वो बहुत तेजी के साथ इन्फेक्टेड हो सकता है। अमेरिका के सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन के मुताबिक कोरोना वायरस शरीर के बाहर 9 दिन तक जिंदा रह सकता है। सीडीसी का कहना है कि यह वायरस मेटल पर करीब 12 घंटे तक जिंदा रह सकता है। WHO के मुताबिक स्किन पर यह महज 10 मिनट ही जिंदा रह पाता है। ऐसे में किसी मेटल या संक्रमित चीज को छूने के बाद अच्छे से हाथ धोकर इसकी चपेट में आने से बचा जा सकता है। विशेषज्ञों का कहना है कि अगर आपका मोबाइल किसी संक्रमित व्यक्ति ने छुआ है तो वह इन्फेक्टेड हो सकता है। कोरोना वायरस मोबाइल फोन की स्क्रीन पर 48 घंटे और बैक पैनल के प्लास्टिक होने पर 9 दिन तक जिंदा रह सकता है। वहीं अगर बैक पैनल मेटल का है तो उस पर कोरोना वायरस 12 घंटे तक बना रहेगा। वहीं किसी कपड़े पर यह वायरस 9 घंटे तक रहता है। हालांकि कपड़े को 2 घंटे सूरज की रोशनी में सुखाने पर वायरस खत्म हो सकता है।